जय भीम डॉक्टर भी। बाबा साहेब प्रोग्रेसिव काउंसिल ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज एस सी एस टी हब डीआईसी ना संयुक्त उपक्रम मित्रों इकोनॉमिक एम्पावरमेंट कैम्पेन જે ફોર્ટી ફાઈવ ડેઝ પિસ્તાલીસ દિવસ માટે જે પીસીસીઆઈના પ્રેસિડેન્ટ તેમજ જે આપણી આગામી આગામી દિવસોની અંદર જે ના લોકોને આવરી અને જે બેંક બનાવનું સપનું લઈને ચાલનાર આ સભાના ઉદઘાટક અને સમાજને એક દિશા આપનાર માન્ય સાહેબ તેવા જ સુરતના બિલ્ડર એસોસિએશનના પ્રમુખ અને અમારા સૌના રાબર અને જેની પાસે ખૂબ બેઝિકલી ટેકનિકલ નોલેજ કરી અને આઈટી ની અંદર પ્રિન્સિપલ સેક્રેટરી તરીકે રિટાયર્ડ થઈ અને આપણી જેને કહેવાય ને કે ભેગ ધરી છે સમાજને જોડવા માટેનું સમાજનું કાર્ય કરવા માટેના એવા મારા સ્નેહી મિત્ર સુબચન રામજી જેઓ પોતાના પરિવારમાં તમામ લોકોને એડવોકેટની ડિગ્રી એટલે બાબા સાહેબે જે એક ડિગ્રી લીધી હતી એવા આખા પરિવાર ને બધાને અપાવનાર અને સમાજ માટે વર્ષોથી એક જ ધૂન લગાવી અને ચાલનાર આપણી વચ્ચે એવા શ્રી ઓ આર સાહેબ जेने हूँ आरजे पटेल साहब घना समय थी विनती करता था तो मेरी बात तो समझ रहे हैं तो कि मैं हिंदी में करूँ या गुजराती में दोनों में भी दो, भी दो, चलेगा मिक्सअप रहेगा तो चलेगा चलो हाँ ओके तो मैं और आरजे पटेल साहब बहुत दिनों से जिनको हम यहाँ खींचने की मतलब उसके अंदर जज्बा है विचार है समाज को देने की कुछ ना कुछ इच्छा रखते हैं ऐसे हमारे बीच में हुए पटेल साहब निवृत्त अधिकारी और कलेक्टर जीवन ने अंदर खूब सारू कार्य कर रिटायरमेंट प्राप्त कर જેવો ગર્વ લઈ શકીએ આપણે પણ સુરતવાસીઓ ગૌરવ લઈ શકીએ એવા મારા મિત્ર આરે છડિયા સાહેબ રિટાયર્ડ ડિવાઇસપી એવા જ મારા સ્નેહી અને ક્યારેક કોક કહેવાય ને કે સુખ દુઃખની વાત કરવી હોય તો કોકના ખંભે જઈને રોઈ શકાય અથવા કોકનો ખંભો લઈ શકાય એવા મારા બીજા મિત્ર ભાઈ શ્રી માધુભાઈ બોજ અહીંયા વિશેષ પધારીને જેવો આપણને આ મંચ ને સન્માનિત કર્યા એવા મારા મિત્ર મનુભાઈ ચાવડા ભાઈ મહેશભાઈ શ્રી મકોણા સાહેબ અને તમારી વચ્ચે હું છું અને દરરોજ સમાજની કઈક ને કઈક બાબતો વિશે ચિંતા કરીએ तमने तो बताया था तो उसे के 20 सात 2025 ना दिवस है हम लोग यहाँ मिले थे उसमें से बहुत से लोग अभी वही दिखते हैं और दूसरे बहुत से लोग नए भी आए हैं तो हम ऐसे कह सकते हैं कि डेढ़ दो महीना नहीं हुआ और नाथू भाई और आरजे पटेल साहब ने हमको याद किया हमारा तीन घंटा लेंगे लेकिन हम लोग दोस्तों ये बोलते हैं आरजे पटेल साहब और हम आपका दो घंटा या ढाई घंटा लेते हैं इसके लिए हमको दो ढाई महीने से तैयारी करनी पड़ती है दोस्तों आपका तो सिर्फ दो घंटा जाता है ढाई घंटा जाता है लेकिन इसके लिए विचार लाने के लिए उसको इम्प्लीमेशन करने के लिए उसको सही दिशा में दर्शाने के लिए आप देखते होंगे तो अभी हम लोग आपको हर बात से अपडेट किया हर दिन मान लो आज से लास्ट आठ दिन से हमको आपको अपडेट करते हैं एक दिन हमने मैसेज ये छोड़ा दूसरे दिन कार्ड छोड़ा तीसरे दिन कैसा मेनू रहेगा वो छोड़ा फिर बोला हमने कि भाई हम ये मीटिंग क्यों बुला रहे हैं तो उसके लिए हमने जो विषय रखा था कि लॉर्ड बुद्धा फाइनेंस लिमिटेड जो है हमारी उसको हम बैंक में कैसे कन्वर्ट कर पाए और कन्वर्ट कर पाने के लिए हमारे पास सफिशियंट फंड भी होना चाहिए तो सफिशियंट फंड हम जब ये बैंक का विषय लेके चले थे लॉर्ड बुद्धा तब आरबीआई की गाइडलाइन ढाई तीन करोड़ दो करोड़ दस लाख की थी तो हमने मैंने यहां से मैं और आरजे पटेल साहब ने हमने मौर्य साहब का फोन आया मौर्य साहब बोल रहे कि आज लास्ट डे है तो आप ये फॉर्म भर के हमको इतना पैसा मतलब एक लाख करीबन लेते थे तो हमने तो क्या बोला कि मैं तो खुद ऐसा विचार करने वाला आदमी हूं आप लोग मेरे से 20-25-30 साल से सब जानते हैं कि अपना भाई छोटा हो या बड़ा कोई ध्यय लेके चलता है तो मैंने कुदरत ने मेरे को जो दिया है तो मैंने करीबन 10 मिनट के अंदर जो उसने खाता बजाया उसके अंदर मैंने और आरजे पटेल साहब ने ट्रांसफर कर दिया एक, एक लाख रूपये देखो मित्रों उस टाइम की बात कर रहा हूं जब दो लाख दस हजार रुपया बैंक बनाने का आरबीआई का नॉर्म था उसका फंड की रिक्वायरमेंट थी अभी क्या हुआ कि उसके बाद हमारी फॉर्म वॉर्म सब रख दिया सब कुछ तो आरबीआई की गाइडलाइन चेंज हो गई आरबीआई की गाइडलाइन ऐसे हो गई कि अभी अभी आपको प्राइवेट बैंक बनाना है तो करीबन उसका टेन करोड़ जो पहले अपने शेर मुड़ी बोलते हैं उसको सिर्फ दो करोड़ द, द, दस लाख से सीधा दो, दो करोड़ दस लाख से सीधा सीधा कितना हो गया भैया फाइव टाइम हो गया <laughs> तो हम वहां तक तो पहुंच गए थे उससे भी आगे चल गए थे लेकिन गवर्नमेंट है वो गवर्नमेंट है उसका रूल्स है वो रूल्स है इसके लिए कोई ऐसे बोलेंगे कि भाई हम ये है तो हमारे लिए को, अलग कोई नियम है नहीं तो इसके लिए क्या हुआ कि हमारी जो स्पीड में काम करने की जो स्थिति थी वो स्थिति कुछ तक बोलते ना स्टेप बम्पर आ जाता है तो गाड़ी को क्या करना पड़ता है धीमी ब्रेक मारना पड़ता है तो हमारी गाड़ी को ब्रेक हो गई है अगर वो बंफर आया है तो वो आप यहां बैठे हुए सब लोग जिनके पास कुछ ना कुछ है डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर यहां जो हम लोग बैठे हैं, वो कुछ ना कुछ दें आप ऊपर जाए नीचे जाए आगे जाए पीछे जाए कहीं भी देख लो अगर बाबा साहब को एक निकाल दो और फिर अपने आप में अपने अपने कुल के बारे में अपने खुद के विचार के बारे में हम सोचेंगे तो हम कहा पाएंगे वो देख लो भैया बहुत बहुत गहराई से आप यहाँ जो बैठे हैं लोग इंटेलेक्चुअल पर्सन हो आप सब लोग कोई ना कोई रिटायर्ड अधिकारी है कोई ना कोई बिजनेसमैन है कोई ना कोई बिजनेस कर रहे हैं ऐसे लोग बैठे हैं तो ये हमारा जो लक्ष्य लेके हम चल रहे थे उसमें मौर्य साहब थे गवई साहब है सुबच्चन राम साहब है और अपने अरविंद दौरे जी है से बहुत से लोग पूरे भारतवर्ष में से जुड़े हुए और सब लोगों ने हम लोगों ने मेहनत की है और जो हमारी गाड़ी में हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं उसको स्पीड कहीं से मिल सकती है तो गवाई साहब की इच्छा ऐसी थी कि भाई लोग भारत में अगर बात करें और गुजरात की बात करें तो गुजरात आर्थिक राजधानी बोली जाती है तो गवाई साहब की खुद की इच्छा थी कि आप हमारा जो कैंपेन हम 45 डेज का शुरू करने वाले हैं वो हमारी इच्छा है कि नाथू भाई आप सूरत से हमको करवाइये तो हम भी भाग्यशाली हैं और हम सूरती लोग हैं तो हम हमारा विश्वास गवई साहब ने हमारे पूरे समाज पे ऊपर विश्वास रखा है तो मैं मेरे समाज को वो एस है एस है ओबीसी है नहीं लेकिन हम सबको साथ में लेके बाबा साहब की जो विभावना है उसको साथ में लेके चलने वाले हम लोग हैं ओ विभावना को गई साहब और जो लोग ये निकल पड़े हैं समाज के लिए तो हम अपना हाथ बटाए ऐसी मेरी खुद की आप सब से गुजारिश है इच्छा है आप सब ये काम में कुछ ना कुछ अपना योगदान कुछ ना कुछ आप सब अपना योगदान देंगे और यहां ये तो अब काम करने का है हम सबको करना है कौन कितना कर पाएगा वो कोई नहीं जानता बाबा साहब ने जो हमको कुछ न कुछ रास्ता दिया है वो रास्ते पे हमको सबको आगे बढ़ना है कोई दो दो मान लो कि हमारी जो पूरी एक करोड़ की जनसंख्या है अगर हम नैतिकता की ओर एक एक डग बढ़ाएंगे तो एक सौ करोड़ डग एक दिन में एक सेकंड में हो सकता है ऐसे हम लोगों को जो हमारा सपना हमारे समाज के लिए देख के चलने वाले गवई साहब है बोरिया है, चंद्र चंद्राम साहब है उनको हमको भरोसा दिलाना है उसके लिए कुछ न कुछ हमारे लिए मैं मैं तो बहुत से दिन में जहाँ बैठा हूँ वहाँ कहता हूँ कि कोई भी वस्तु अपने उजड़ी करी हुई तो शु पड़े मित्रों सुव पड़े

तो हम गायकवाड़ साहब को याद करते हैं साहू जी महाराज को याद करते हैं तो ऐसे हमारे सबको कुछ न कुछ आगे बढ़ना है और दूसरा जो प्रोग्रेसिव काउंसिल ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज वो पूरे भारत वर्ष में हम बना रहे हैं तो इसके लिए यहाँ का जो फॉर्म है मतलब वो फॉर्म यहां जो अधिकारीगण है सबको भरना है और उसमें योगदान भी देना है कोई लाख नहीं दे पाए तो कोई बात नहीं लेकिन यहाँ जो नाथु के वहां जो आएगा उसको क्या क्या भुगतना पड़ेगा पड़े क्या करना पड़ेगा जरा मेरे को आवाज चाहिए भाई महेश भाई विक्रम भाई क्या करना पड़ेगा पड़े। क्या करना पड़ेगा पड़े क्या, पड़े क्या क्या करना पड़ेगा ऊपर पड़से मित्रों हूँ तुमने तो तो कोई ने छोड़ी શું કરીસ გასામણ તમારે ભોગવવું પડશે એટલે વિશેષ મારા મિત્રો હા આપણે જે વાત લઈને ચાલ્યા છીએ અહિયાં دوسری દબા પે apne एससीएचटी हब के લોબી આયે ہوئے ہیں اور डीआईसी के कौन गोयल साहब आए हैं क्या हां गोयल साहब भी आए हुए हैं और दूसरा आप सबके भरोसे हम काम कर रहे भैया आप सबके भरोसे हम यहां यहां हम बैठे हैं, लेकिन किसके भरोसे पे हम काम कर रहे भैया आप सबके तो कुछ ना कुछ आप सब लोग जो ये कार वाले के चल रहे हैं, उनको कुछ ना कुछ हलेसा सबको मारना पड़ेगा कुछ ना कुछ सहयोग सबको देना पड़ेगा दूसरा जो चौथा है होम बैठे ई कॉमर्स प्राइवेट लिमिटेड उसका नया नया न्यू स्वरूप लेकर हम ट्रेडिफाई डॉट कॉ डॉट इन लेके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हमारे जो भी लोग छोटे हैं बड़े हैं जो भी बिजनेस कर रहे हैं मान लो कि कोई अच्छी तरह से एक झुमका क्या चाबी का बनाता है कपड़े का या दूरी का बनाता है उसको भी हम प्लेटफॉर्म देने के लिए रेडी है तो उसका भी आज ओपनिंग साहब के से होने वाला है मैं ज़्यादा कुछ ना कहकर इतना ही कहता हूं हम सब लोग साथ में जुड़ेंगे एक से हाथ हाथ मिलाएंगे एक दूसरे को सहयोग करेंगे जब जमीन के अंदर एक बीज का दाना कितना होता है एक ही होता है और उसका फल कितने लोग खाते हैं और कितने फल उसके अंदर आते हैं ऐसे ये पेड़ लगाने वाले ये बीज बोने वाले यहाँ अपने गवे बैठे हैं उसको हम सब कोई पानी सिंचे कोई उसके पास जो भी अच्छी हवा है वो हवा भी दे सकते हैं लेकिन ये कारवा को हमको सबको लेके आगे बढ़ना है જાદાના કહેકર ઇતનાય કહેતા હું ત્યાં ગવઈ સાહેબ મોર્ય સાહેબ સુબચ્ચન રામ સાહેબ મારા મિત્ર જિગ્નેશભાઈ અડિયા સાહેબ માધુભાઈ મહેશભાઈ ચાવડા સાહેબ આર એમ પટેલ સાહેબ આરજે પટેલ સાહેબ મકવાણા સાહેબ આપ સૌનું અને અહીંયા બેઠેલા તમે અમારી શક્તિ છો એવા બધાય લોકોનું મારા હૃદયથી સ્વાગત કરું છું આવનારા દિવસોમાં આપણે વધારે સક્રિયતાથી સમાજ માટે કંઈક ને કાંઈક આપશો વિચારો અને ડોક્ટર બાબા સાહેબે એના જીવનની અંદર આપણને અહીંયા લઈ આવવામાં એમણે એમના ચાર ચાર દીકરાઓનું મિત્રો ચાર ચાર દીકરાઓનું બલિદાન આપ્યું આ ખાલી એક ક્ષણ માટે આપણે દિવસમાં એક વખત જો વિચારશું તો આપણને ઘસાતા ઘસામણ ભોગવતા કોઈ મિત્રો રોકી શકશે નહીં વિશેષ ન કહેતા એટલું જ કહું છું આપ સૌનું હૃદયથી સ્વાગત કરું છું ધન્યવાદ જય ભીમ